अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज आपकी खिदमत में एक और वीडियो लेके हाजिर हुए हैं। आज हम जिस सिरप के बारे में बात करने जा रहे हैं उनका नाम है ब्रेटनल। इसमें मौजूद है ट्रिब्यूटालीन सल्फेट। ये उन बच्चों में इस्तेमाल किया जाता है जिनमें बहुत ज़्यादा खांसी हो, जो मुसलसल खांसी रह रही हो, जिन बच्चों में या छाती से जिनके आवाज़ आ रही हो और जिनको खांसी बहुत पुरानी हो चुकी हो या रुकने का नाम ना ले रही हो, तो ये उन बच्चों में इस्तेमाल किया जा सकता है। और इसके अलावा ये नमूनिया में और छाती के मरीजों में इस्तेमाल भी किया जा सकता है और ये बड़ों में भी इस्तेमाल किया जा सकता है।